थंडा काशरे आमे होमिओपैथीर प्राथमिक चिकित्सा विषय आज किसी जानिबा। तुमे माने घरे फैमिली प्रैक्टिस गोटे होमिओपैथीर 40-50टा औषध रहा भाई गोटे बॉक्स करदेव। मोर बही प्राथमिक चिकित्सा होमिओपैथी उपर अच्छी ताकू जदि पढ़ मझे मझे मोर क्लास को शुणव ताले आमे साधारण कथार विभिन्न रोगरे प्राथमिक चिकित्सा करी स्वल्प खर्चरे आरोग्य लाभ करि परिबा। होमिओपैथी औषध मध्य बेसी पैसा नुह ताको गोटे बॉक्स रे आमे रखापी चेष्टा करिबा। प्रति मासरे किछि औषध मिसेइबा। आमर मझे मझे प्रैक्टिकल क्लास रोची से ऑनलाइन ऑफलाइन रे रोची से अटेंड होइकी ता विषय रे जानिबा अत्यंत लाभदायक हब। तेणु मोर अनुरोध आपण माने ताकू मझे मझे से अंशग्रहण करी शिक्षा लाभ करंतु। मु आज साधारण थंडा काश उपर किछि कहबी। याकोनाइट, बेलाडोना एवं ब्राउनिया ए तीनटा औषध को आम गोटे अधघंटाए कि घंटाए व्यवधान रे दिन में 3-4 थर साइकेल भली नहीं पारिबा। कौन से औषधर जदि पावर लेखाहीनी ताल आम ताकू 30 नहीं पारिबा। बटिका नेबे कि पानी नेबे लेखाहीनी ताल पानी औषध से 30 पावर डाइल्यूशन 3 टोपा 5 टोपा जीवे सीधा पकई दे पारिबा बा पानी चामचा सहित नहीं पारिबा। बेसी पानी नबानी एमती दिन में 3-4 थर आवश्यकता अनुसार रोगर तीव्रता को लेकर 5-7 थर मत दि जापे किंतु मिनिमम 4 थर। याकोनाइट नेले तार अधघंटाए घंटाए पर बेलाडोना तार अधघंटाए घंटाए पर ब्राउनिया यही आमे दिन में 4-5 थर नवा। थंडा कफकारक खाद्य नेबानी टिक विश्राम नवा। लाइट फुड नवा। गलारे टिके लुण पुड़िया सेक दबा। सोरिष तेल हाथ पाद नाक दंडारे टिके सामान्य मालिश करिवा। थंडा कफ काश पाई बहुत बढ़िया प्राथमिक औषध। लक्षण अनुसार तो विभिन्न प्रकार औषध अच्छी किंतु प्राथमिक चिकित्सा पे आपण एतिकी प्रयोग करेंगे। तापर जदि न बुझुची परवर्ती समय आम ता विषय काशर अन्य औषध गुड़ा कहवा।